हाय वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। तो आज आपके सामने है बजाज पल्सर NS 200 BS6 का सामने चक्का से खस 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 आवाज़ आ रहा था। तो मैंने देखा वो सामने डिस्क पैक का आवाज़ है। तो अभी चलिए मैं डिस्क कैसे फिटिंग करते हैं पूरा फुल कंप्लीट जानकारी आज बजाज पल्सर NS 200 का फुल जानकारी डिस्क का सामने का मैं आपको दूंगा। चलिए पहले 12 नंबर का जो बोल्ट है दो ठो हम लोग खोल लेते हैं। उसके बाद नीचे जो आपका ABS का सेंसर है 10 नंबर बोल्ट है वो खोलेंगे और 8 नंबर का ऊपर वाला जो बोल्ट है वो खोलेंगे। खोलने के बाद हम लोग का डिस्क का जो कैपलर है वो पूरा फ्री रहेगा और कैपलर खोल के पार्ट बाय पार्ट हम लोग नया उसका डिस्क पैड इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए प्लीज़ वीडियो स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो आप देखिए, आपको जानकारी मिल जाएगा। बरसात का टाइम है, अगर सामने चक्का सबका खिस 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 आवाज़ आता रहे तो हो सकता है आपका डिस्क का जो पैड है ख़राब हो या फिर उसमें मिट्टी वगैरह आ जाए। तो अब देखिए पहले तो इसका डिस्क ख़राब था इसीलिए आवाज़ आ रहा था पार्टी का। तो नया पल्सर का आज डिस्क पैड इंस्टॉल करेंगे। पहले जो है दो ठो आपका क्लिप दिया हुआ है लॉक के लिए, वो क्लिप ओपन करने के बाद जो पिन है डिस्क को लॉक करके रखता है डिस्क पैड वो खोलेंगे। और सबसे जो ज़रूरी बात है, इम्पॉर्टेंट बात, डिस्क का जो कैपलर है उसके ऊपर जो आगे पीछे होता है तो उनको खोल के भी ग्रीस कर दीजिएगा। बारिश का मौसम है, बहुत बढ़िया से डिस्प्ले चलेगा और स्मूथली आपका ब्रेकिंग सिस्टम काम करेगा जो ऊपर वाला है। चलिए खोल के दिखाते हैं कि कितना ख़राब हो गया। देखिए पूरा लोहा निकल गया है। जिसका गाड़ी था उन्होंने बहुत दिन इसको चलाया और उसके लिए एक तो समस्या भी हो गया है। देखिए डिस्क का जो पिस्टन है वो पिस्टन पूरा बाहर आ गया है। जो मैं खोल रहा हूँ वो बढ़िया से खोल के ग्रीसिंग करके, बरसात का टाइम है। अब फिर देखिए वाला ये दिक्कत क्या होगा, पहले जो होता है कौवा प्लास या फिर बॉक प्लास के मदद से थोड़ा पुश करने से अंदर बराबर बैठ जाता था, फिर नया डिस्प्ले हम लोग इंस्टॉल कर देते थे। लेकिन ये पूरा जाम हो गया। अगर ऐसा जाम आपको भी कोई गाड़ी में लगे या फिर फंस चुके हैं तो प्लीज़ आप लोग जो ऊपर डिस्क का, जहाँ पर हम डिस्क का ऑयल डालते हैं, बोनेट है वो वाला डिस्क का ऑयल जहाँ डालते हैं वाला खोल देने से क्या होता है, बहुत सारा टाइम एयर का ब्लॉकेज होता है। तो ऐसे खोलने से हम लोग क्या होता है, थोड़ा ऑयल नुकसान होता है या फिर बाहर निकलता है। लेकिन पूरा आप आसानी से ऐसे दबाएंगे। देखिए मैं खोल दिया हूँ तो ये जो है डिस्क का जो पिस्टन है कैपलर का वो अंदर घुस जाएगा और सही से बैठेगा। हम लोग नया डिस्क का पैड इंस्टॉल कर सकेंगे। तो प्लीज़ कंटिन्यू माय वीडियो। तो देखिए ऐसा है, मैं पूरा डिस्क का जो पिस्टन है थोड़ा तो प्रॉब्लम है भैया, लेकिन क्योंकि बहुत दिन तक वो डिस्क का पैड चला दिया था पार्टी, इसीलिए देखिए थोड़ा ऑयल निकल रहा है लेकिन मेरा काम बन जाएगा। देखिए गाड़ी का अभी पिस्टन भी थोड़ा अंदर घुस रहा है क्योंकि पिस्टन बहुत ज़्यादा बाहर आ चुका था, इसीलिए ऐसा करना पड़ा, नहीं तो नॉर्मल फिटिंग हो जाता है। अभी देखिए बढ़िया से मैं ग्रीस लगा दूँगा, ऐसा फिटिंग कर दूँगा ऊपर वाला। तो ये ग्रीस लगाने से क्या होता है, बहुत सारा टाइम डिस्क जाम चलता है। ये सब ग्रीस करने से आपका गाड़ी सामने का व्हील डिस्क पूरा फ्री, चक्का पूरा फ्री रोटेट होता रहेगा और बढ़िया से डिस्क हम लोगों का वर्क करेगा। देखिए नया वाला डिस्क का पैड और पुराना वाला पूरा लोहा निकल के आ गया था हम लोग का। इस चक्कर में डिस्क का जो प्लेट रहता है चक्का के साथ वो प्लेट भी ख़राब होता है। तो प्लीज़ सही समय से मैकेनिक को दिखा के आपका डिस्क का पैड आप चेंज कर दीजिए। ये देखिए बढ़िया से भी क्लीन में डिस्क का पैड थोड़ा दबा के अंदर घुसा दूंगा। उसके बाद दो ठो क्लिप रहता है, सीधा क्लिप, वो क्लिप भी दोनों तरह से मैं फंसा दूंगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो जानकारी वाला लगे या फिर अच्छा लगे तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन ऑन करके रखिए। मैं बाइक रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ और आप लोग लाइक करने से हमको थोड़ा मन में शक्ति भी आता है, बढ़िया से वीडियो बनाऊँ। जो गाड़ी आप लोग जानना चाहते हैं हम लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बोलिए, वैसा ही गाड़ी का हम वीडियो लेते आपको अपलोड करते रहेंगे। चलिए मेरा डिस्क तो फिटिंग हो गया है। अभी 12 नंबर का जो बोल्ट है दो ठो में खोला था जो चक्का के साथ रहता है, देखिए शॉकर के साथ टाइट कर दूंगा। और जो 10 नंबर बोल्ट खोल के मैं ABS का सेंसर निकाला था वो भी थोड़ा साफ़ करके लगा दूंगा। और ऐसे ही मैं थोड़ा गाड़ी चला के भी देख लूँगा कि फिर से आवाज़ नहीं आ रहा है या फिर प्रॉपर ब्रेक वॉक तो कर रहा है। तो पहले डिस्क लगाने से थोड़ा सा जाम लगता है, तो डोंट वरी, 1 से 2 किलोमीटर चलाने से पूरा चक्का फ्री हो जाता है, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। और चलिए मैं ऑयल भी दे देता हूँ डिस्क का .3 ऑयल।
उसके बाद थोड़ा गाड़ी चला के देख लेते हैं। अभी हम लोग का डिश ऊपर काम कर रहा है। चलिए दोस्तों, चला के देख लेते हैं। थैंक यू, आप इतना समय देके हम लोग का वीडियो देखा। अगर आपको जानकारी लगे तो मेरा चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो। चलिए अगले वीडियो में मुलाकात होता है। अभी बाइक चला के एक बार चेक कर लेते हैं। हम लोगों का ब्रेक बढ़िया से काम कर रहा है।